हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शोएब और आप देख रहे हैं शोएब ऑटो सॉल्यूशन। तो यहाँ पे देख सकते हैं हीरो होंडा का HF डिलक्स है, श्री डिलक्स। HF डिलक्स एक ही होता है लगभग। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को प्रॉब्लम दिखा देते हैं। क्या हुआ था कि इसका टाइमिंग चेन जो फ्रेंड्स नया डाला हुआ था, और टाइमिंग चेन मतलब सब कुछ रोलर वगैरह सब कुछ नया डाला हुआ था। और क्या हुआ था कि गाड़ी जो है फ्रेंड्स, टाइमिंग चेन जो बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, स्प्रिंग के वजह से हो या फिर कुछ और वजह से। यहाँ पे क्या होता है, मेरे को ज़्यादातर लगता है कि स्प्रिंग की वजह से हुआ, क्योंकि इसके स्प्रिंग दिखा देते हैं कि कौन सा स्प्रिंग लगा हुआ था। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये पिद्दी सा स्प्रिंग लगा हुआ था, मतलब टाइमिंग चेन को टाइट करने के लिए। तो आप लोग को पता ही होगा कि कौन सा स्प्रिंग लगा हुआ रहता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप का स्प्रिंग जो है लगा हुआ रहता है। अगर नया टाइमिंग चेन रहेगा, सब कुछ बढ़िया रहेगा, तो कुछ इस तरह का टाइमिंग स्प्रिंग जो है फ्रेंड्स लगा हुआ रहेगा। तो यहाँ पे नहीं था, यहाँ पे इस केस में फ्रेंड्स कुछ उल्टा था, कुछ इस तरीके से स्प्रिंग लगा हुआ था। तो टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। मेन प्रॉब्लम जो था, टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। तो कस्टमर मेरे पास लेके आया, मैं चला के देखा कि बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो मैंने क्या किया फ्रेंड्स, सबसे पहले इसका जो है टॉप इसको खोला, 10 नंबर का नट उस तरफ से खोल के देखा कि टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा लूज है। फिर जो इसमें मैग्नेट साइड खोला हमने, सब कुछ खोलने के बाद मेरे को पता चला कि यहाँ पे जो है फ्रेंड्स, ये जो यहाँ पे एक रोलर लगता है, यहाँ पे एक रोलर लगता है, मिडिल में एक रोलर लगता है। तो सभी रोलर जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका था। और स्प्रिंग जो है फ्रेंड्स, बहुत इतना छोटा सा स्प्रिंग लगा हुआ था। यहाँ पे पुश रोड बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका था, बहुत ज़्यादा लीकेज कर रहा था। तो आप लोग को दिखा देते कि कैसे उसका जो हालत कैसे हुआ। तो यहाँ पे देख सकते हैं, जो ऊपर यहाँ पे एक रोलर लगता है, उसका हालत देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टूट चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं, टूटने की वजह से नहीं, और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे देखो कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कट चुका है। मतलब इसको इतना ज़्यादा चलाया गया है लूज टाइमिंग चेन को, और इतना ज़्यादा मतलब लूज था कि टाइमिंग चेन जो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा अप डाउन कर रहा था। जैसे आप लोग का व्हील का चेन जो अप डाउन कर रहा था, वैसे कुछ इस तरीके से करने की वजह से कुछ ऐसा हुआ है मेरे ख्याल से। और आप लोग को और कुछ दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, जो यहाँ पे रोलर लगता है, हमने नया वाला लगाया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, एक वाला रोलर जो बहुत ज़्यादा कट चुका है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो और यहाँ पे आप लोग को दिखा देते हैं कि ये वाला रोलर भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक रोलर सा बना हुआ रहता है, ये भी ख़राब हो चुका है। तो मतलब सब कुछ जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। रोलर बूस्ट वगैरह यहाँ पे देख सकते हैं, जो बूस्ट देख सकते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब इतना डर्ट्स और गंदगी से यहाँ पे भर चुका था, ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। तो इसको भी हम लोग नया डालेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो सभी चीज़ आप लोग को दिखा दिया कि किन कारणों से ऐसा हुआ और कैसे हुआ। अब जो मेन प्रॉब्लम है, आप नया वाला डालेंगे और उसका प्राइस कितना रहने वाला है, और फिटिंग कैसे करें। सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि फिटिंग कैसे करते हैं। यहाँ पे हमने नया टाइमिंग चेन को डाल दिया है। डालने की वजह से और एक चीज़ दिखा देते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे नहीं दिखा पाया आप लोगों को। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ज़्यादा कट चुका है, ये देख सकते हैं। तो इसको हमने नया ढूंढने की कोशिश की, और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ज़्यादा घिसने की वजह से बहुत ज़्यादा कट चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं, आप लोग को लाइट लग रहा होगा थोड़ा। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, जो बहुत ज़्यादा घिस चुका है और बहुत ज़्यादा कट चुका है, बहुत ज़्यादा, मतलब इतना ये लूज चला है कि ये हद से ज़्यादा कट चुका है। तो ये जो है फ्रेंड्स नया हम लोग को नहीं मिला। तो हम लोग क्या करेंगे, इसी को हम लोग यहाँ पे थोड़ा सीरीज पेपर की मदद से घिस लिया चारों तरफ, और यहाँ पे जो होल एकदम सही है। तो इसको ही हम लोग चलाने की कोशिश करेंगे। चलाने के बाद, अब लगाने के बाद देखेंगे कि इसमें से कोई आवाज़ आता है कि नहीं। तो चलिए अब आप लोग को नया वाला पार्ट दिखाते हैं और फिटिंग करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं नया वाला पार्ट, यहाँ पे हमने बूस्ट को मंगाया है, यहाँ पे देख सकते हैं। और इसका प्राइस जो है 100 रुपीज़ रहने वाला है। स्प्रिंग भी हमने लिया है, और टाइमिंग चेन का पूरा किट लिया है, देख सकते हैं पूरा सेट। यहाँ पे IFB का हमने यूज़ किया है। IFB का चेन जो है बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। IFB का आप लोग को जो है चेन किट भी मिलेगा, सभी मतलब रोलन का भी चेन किट मिल रहा है, लेकिन रोलन से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है IFB का, क्योंकि IFB का जो है फ्रेंड्स बहुत सारे बाइक में नया लगा हुआ भी आता है। तो आप लोग इसको चला सकते हैं। रोलन का भी अच्छा है, आप लोग चला सकते हैं। तो यहाँ पे हमने टाइमिंग चेन किट लिया, अभी लगाते हैं। लगाने के बाद आप लोग को लगाते कैसे वो आप लोग को दिखाते हैं। तो चलिए, यहाँ पे हमने टाइमिंग चेन को फंसा लिया है। सबसे पहले हम लोग इसको टॉप कर लिया है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो फिर से एक बार आप लोग को करके दिखाते हैं टॉप कैसे करते हैं। तो सिंपल सा ऐसे मैग्नेट लेना है फ्रेंड्स, मैग्नेट को लेना है। ऐसे लेने के बाद यहाँ पे आप लोग घुसाएंगे, और यहाँ पे आप लोग एक निशान देख सकते हैं, यहाँ पे इसमें आप लोग को टी लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो इस तरीके से हम लोग इसको लगाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं बैठ गया है। अभी इसको घुमाएंगे, देखें तो देख सकते हैं यहाँ पे टी, और यहाँ पे देख सकते हैं निशान। इसके साथ इसका अलाइन करना है, बस ऐसे ही, और कुछ नहीं। इसको आप निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मैग्नेट जो है इस तरफ से निशान कर रहा है, इसका लॉक जो है इस तरफ जो है इंडिकेट कर रहा है, और ये जो हमारे ऊपर है। तो अब क्रैंक जो है फ्रेंड्स टॉप हो चुका है। अभी क्या करेंगे, इसको ऐसे कुछ करके हम लोग इसको सही करेंगे, और क्या करेंगे कि हम लोग इसको लगाएंगे सबसे पहले ये वाला पत्ती को, जो आप लोग को दिखाया था, ये वाला 17 नंबर का बोल्ट लगता है। यहाँ पे लगाने के बाद आप लोग को दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं हमने इसको लगाया है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से फ्री रहना चाहिए, क्योंकि अगर ये ना टाइट करेंगे और बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा तो फिर अप डाउन नहीं करेगा, उसकी वजह से चेन जो फिर से ख़राब हो सकता है। तो इसको आप लोग को ऐसे चेक कर लेना है फ्री है कि नहीं। अगली बात क्या करेंगे, अभी इसको टाइमिंग चेन को सेटिंग करते हैं। यहाँ पर रोलर लगाएंगे पहले। तो वैसे देख सकते हैं कुछ इस तरह का आता है। यहाँ पे हम लोग इसको ऐसे पुश करेंगे, बस हो गया। अभी सही से आप लोग को बता दिया कि कैसे टॉप करते हैं। मेरा हिल गया है, मैं फिर से करूँगा और टॉप पे से मिलाएंगे, आप लोग को फिर दिखाएंगे, ठीक है। फाइनल गाइस हमने इसका टाइमिंग सेटिंग कर लिया है, तो आप लोग को दिखा देते हैं कैसे सेटिंग किया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मैग्नेट पे TF मतलब टी मतलब टॉप डेड सेंटर। तो यहाँ पे टी को यहाँ पे देख सकते हैं निशान दिया गया है, इसके साथ अलाइन करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं एक डॉट है, IFB का देख सकते हैं, IFB का लोगो बना है। IFB का हमने जो इसका सब कुछ पूरा सेट डाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं डॉट जो है इसके साथ इसका अलाइन होना चाहिए और टी का इसके साथ अलाइन होना चाहिए। इसका मतलब ये टॉप है। अगर फिर भी आप लोग को डाउट लगे तो उस तरफ से प्लग होल की मदद से आप लोग जो है पेचकस या फिर कुछ डाल के आप लोग देख सकते हैं कि पिस्टन जो है टॉप पे है कि नहीं। तो ठीक है, कुछ इस तरीके से टाइमिंग सेट करता है हीरो का, HF डिलक्स का और स्प्लेंडर, मतलब सभी जो जितना भी 100 cc का बाइक है सभी का जो है मेन सेम होता है टाइमिंग सेटिंग करने का तरीका। तो फिर इसके बाद आप लोग को दिखाते हैं कि कैसे कैसे करते हैं। तो यहाँ पे इसको निकाल लेंगे आप। अब टाइमिंग सेटिंग हो चुका है हम लोग का और यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। अभी क्या करेंगे, यहाँ पे पुश रोड डालेंगे और सब कुछ सेटिंग करेंगे, टाइमिंग चेन टाइट होता है कि नहीं वो वाला देखेंगे, फिर उसके बाद सब कुछ फिटिंग करेंगे। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं एक रॉबट आता है, एक पुश रॉड आता है, एक स्प्रिंग आता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस रॉबट को यहाँ पे कुछ ऊपर डालेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें कुछ नहीं है, इस तरफ नहीं डालना है, इस तरफ देख सकते हैं एक बोल्ट दिया गया है, इस तरफ नहीं डालना है, इस तरफ डालना है ऊपर। तो यहाँ पे इस रॉबट को डालेंगे, डालने के बाद इसको पुश करेंगे, फिर उसके बाद स्प्रिंग लगा के 14 नंबर का बोल्ट आता है, इसको टाइट करेंगे। इतना तो आप लोग को पता ही होगा। तो चलिए करने के बाद दिखाते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमने फाइनली सब कुछ टाइट कर लिया है। करने के बाद आप लोग को दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं टाइमिंग चेन जब बहुत ज़्यादा टाइट हो चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ज़्यादा टाइट हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब जो मैंने सोचा था वही हुआ। यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइट हो चुका है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। अभी चालू करने के बाद जो है तभी पता चलेगा कि क्या क्या प्रॉब्लम है। तो उस तरफ भी हमने खोल के रखा है, सब कुछ फिटिंग करते हैं। फिटिंग करने के बाद आप लोग को फाइनल साउंड सुनाते हैं, ठीक है। तो भाई साउंड कैसे लगा कमेंट्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और चैनल में पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर देना। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में।